नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर वीके राय आपको मेरे यूट्यूब चैनल डॉक्टर वीके राय होम्योपैथी क्लिनिक में बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं आप? मैं आशा करता हूं कि आप बहुत ही अच्छे से होंगे। साथियों, आज मैं जानकारी दूंगा, चर्चा करूंगा कि पुराने से पुराने खांसी ठीक होने का नाम नहीं ले रहा है। आप हर तरह के जांच टेस्ट करा करके थक गए हैं, सारा रिपोर्ट नॉर्मल आता है, फिर भी जो है खांसी ठीक होने का नाम नहीं ले रहा है। तो मैं आज इसी के लिए दो इफ़ेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जानकारी दूंगा जो इसमें बहुत अच्छा वर्क करता है। तो यदि आप मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो कृपया वीडियो को पूरा देखें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को शुरू करने के पहले आपसे गुजारिश है, यदि अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, वीडियो में बने हुए हैं, तो कृपया पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें। यदि चैनल को पहले से सब्सक्राइब कर लिए हैं तो अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करें। तो आइए जानते हैं कि वह कौन सा होम्योपैथिक मेडिसिन है जो खांसी के लिए बहुत अच्छा वर्क करता है। तो यदि आप एलर्जी टेस्ट करा लिए हैं, टीबी का टेस्ट करा लिए हैं, सारा रिपोर्ट नॉर्मल आया है, उसमें कुछ नहीं निकला है और फिर भी खांसी कंटिन्यू बना हुआ है, खांसी ठीक होने का नाम ही नहीं ले रहा है, तो मैं आज इसी के लिए दो इफ़ेक्टिव लाभदायक होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जानकारी दूंगा, बात करूंगा जो इसमें बहुत अच्छा वर्क करता है। तो एक होम्योपैथिक मेडिसिन जो है ड्रॉप के रूप में रहेगा और दूसरा होम्योपैथिक मेडिसिन होम्योपैथिक सिरप के रूप में रहेगा, जो पुराने से पुराने खांसी में बहुत अच्छा इफेक्टिव लाभ देता है। तो आइए जानते हैं उस होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। तो सबसे पहले ड्रॉप के रूप में जान लेते हैं। पूरे डिटेल से समझेंगे इस वीडियो को, तो कृपया वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि जो है आप अच्छे से समझ पाएँ। तो सबसे पहला जो ड्रॉप है उसका नाम है वक्सन B33 कफ ड्रॉप। यह जो है पुराने से पुराने खांसी के लिए बहुत अच्छा वर्क करता है। इसमें जो मिश्रण के तौर पे होम्योपैथिक मेडिसिन उपलब्ध है, वो सारे होम्योपैथिक मेडिसिन खांसी के लिए बहुत बेहतरीन अच्छा माना जाता है। आइए समझते हैं कि इसमें कौन कौन से होम्योपैथिक मेडिसिन है और इसका क्या वर्क रहता है। इसमें सबसे पहला होम्योपैथिक मेडिसिन है जो आप सभी लोग जानते ही होंगे, वह होम्योपैथिक मेडिसिन है बेलाडोना। आपको पता ही होगा कि बेलाडोना खांसी के लिए, कफ के लिए बहुत बेहतरीन जो है यह होम्योपैथिक मेडिसिन है। ड्राई कफ में यह बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। यदि खांसते खांसते श्वसन नली में जो है सूखापन आ गया है, उसमें भी बहुत अच्छा लाभ यह देता है। अगला होम्योपैथिक मेडिसिन इसमें है ब्रोनिया। ब्रोनिया भी जो है पुरानी से पुरानी खांसी में बहुत बेहतरीन अच्छा वर्क इसको देखने को मिलता है। यदि खांसते खांसते छाती में दर्द हो जाए, खांसते खांसते उल्टी की समस्या हो जाए, ये सारे लक्षणों में जो है सूखी खांसी में, ड्राई कफ में, हर तरह के खांसी में जो है ब्रोनिया बहुत बेहतरीन अच्छा लाभ देता है। अगला होम्योपैथिक मेडिसिन है, इसमें जो बहुत ही अच्छा माना जाता है कफ और खांसी के लिए, वह होम्योपैथिक मेडिसिन है डोसेरा। आप सभी लोग जानते होंगे कि कफ और खांसी के लिए डोसेरा होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत बेहतरीन अच्छा लाभ देता है। तो यदि आपको ड्राई कफ की समस्या हो, बहुत ज़्यादा कफ बना हुआ हो, आपको खांसते खांसते जो है एकदम तबाह हो गए हैं, बेदम हो गए हैं, रात में यह समस्या और ज़्यादा बढ़ जाता है, इतना ज़्यादा खांसी होता है कि आपको बोलने में परेशानी होता है, अच्छे से बात नहीं कर पा रहे हैं, सांस लेने में भी आपको कठिनाई का महसूस होता है, कंटिन्यू खांसी बना हुआ है, इस तरह से कंटिन्यू खांसी बना हुआ रहता है, जिस वजह से आप बहुत ज़्यादा एकदम
तबाह हो गए हैं, परेशान हो गए हैं, तो इसके लिए डोसेरा होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत बेहतरीन लाभ देता है। इसके साथ साथ और कई होम्योपैथिक मेडिसिन हैं जिसमें बहुत अच्छा लाभ देता है, जो होम्योपैथिक मिश्रण के तौर पे यह होम्योपैथिक ड्रॉप में उपलब्ध है। जैसे इपिकैक है, रूमेक्स है, स्पोंजिया टोस्टा है। आपको थाइमस जैसे होम्योपैथिक मेडिसिन इसमें उपलब्ध है, जो यदि थाइमस जो है काली खांसी में भी यह बहुत अच्छा वर्क करता है। तो ये सारे होम्योपैथिक मिश्रण से यह ड्रॉप को तैयार किया गया है, जो होम्योपैथी ड्रॉप है, जो हमारे किसी भी तरह का पुराना खांसी है तो उसमें बहुत अच्छा लाभ देता है। अब ये जानते हैं इसके डोजेज के बारे में, इसको कैसे आपको यूज करना है। तो 15 से 20 बूंद आधे कप गुनगुने पानी में, यदि खांसी बहुत ज़्यादा है, खांसी रुकने का नाम नहीं ले रहा है, तो उस कंडीशन में आपको हर 4 घंटे पे इसको यूज करना है। चाहे तो कंडीशन स्थिति के अनुसार आप इसकी डोजेज को कम बेसी कर सकते हैं। यदि फिर समस्या ठीक होने लगे, जैसे जैसे ठीक होता है, तो इसको 2 बार कर दें, 1 बार कर दें, और यदि ठीक हो जाता है तो फिर इस दवाई को बंद कर दें। अब ये जानते हैं कि इसके साथ वह कौन सा होम्योपैथिक सिरप है जिसको यदि सेवन करते हैं तो आपको और अच्छा बेहतरीन लाभ देखने को मिलता है। तो इसके साथ जो है आप चाहें तो अल्फा कफ सिरप, होम्योपैथिक सिरप को आप यदि सेवन करते हैं, यूज करते हैं, तो आपको और बेहतरीन बहुत जल्दी रिजल्ट देखने को मिलेगा। आपको मैं आशा करता हूं कि 4 से 5 दिन में ही आपको इसका असर देखने को मिल जाएगा। यदि लाभ मिलता है तो तब तक ले जब तक आपको यह समस्या पूरी तरह से ठीक न हो जाए। यह होम्योपैथिक सिरप में भी जो है ये सारे मिश्रण के तौर पे होम्योपैथिक मेडिसिन उपलब्ध है। इसके अलावा भी कुछ अतिरिक्त जो है अन्य दवाइयाँ भी जो है इसमें मिश्रण के तौर पे उपलब्ध है, जो खांसी में बहुत अच्छा लाभ देता है। जैसे इसमें जस्टिसिया है, इंटियम टाट है, इसमें सिनेगा है, आदि अन्य दवाइयाँ जो है जो कफ में बहुत अच्छा लाभ देता है, खांसी में बहुत अच्छा लाभ देता है, जो होम्योपैथिक मेडिसिन इसमें प्रेजेंट है। इसीलिए यह कफ सिरप जो है बहुत अच्छा लाभ देता है। तो इसकी डोजेज के बारे में यदि चर्चा करें तो इसका डोजेज रहेगा 1 चम्मच। यदि खांसी बहुत ज़्यादा हो रहा है, बहुत पुराना है, तो आप उस स्थिति में कंडीशन में 3 बार इसका यूज करें, सुबह, दोपहर, शाम। जैसे जैसे आपको यह समस्या ठीक होते जाता है तो इसकी डोजेज को कम करते जाना है। फिर 2 बार कर दें, फिर 1 बार कर दें, और यदि ठीक हो जाता है तो बिल्कुल दवाई को बंद कर दें। मैं आशा करता हूं कि आपको यह होम्योपैथिक जो ड्रॉप बतलाया और सिरप बतलाया, यदि आप ठीक तरीके से लेते हैं तो आपको बहुत अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। यह ड्रॉप और सिरप में जो है आपको आधे घंटे का डिफरेंस रखना है। आपको एक चीज़ और जो है ध्यान में रखना है कि आप दवाई का सेवन करते हैं तो उसके आधे घंटे पहले और आधे घंटे बाद आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपको इसका रिजल्ट वर्क और तीव्र गति से देखने को मिलेगा। तो मैंने जो आपको यह होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जानकारी दिया, यह केवल एजुकेशन के पर्पज़ से बतलाया। यदि आप इसको खरीदना चाहते हैं, लेना चाहते हैं, तो यह आपको होम्योपैथ मेडिकल स्टोर में या ऑनलाइन भी मिल जाएगा। जैसा भी आपको सुविधा लगे, अच्छा लगे, उस तरह से आप इसको खरीद सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों पूरा वीडियो देखने के लिए। मैं फिर से आपको कहना चाहता हूँ कि यदि अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आपसे गुजारिश है कि कृपया आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें। देखिए, मैं इस तरह का
होम्योपैथिक मेडिसिन से रिलेटेड, डिजीज से रिलेटेड, हेल्थ टिप्स से रिलेटेड आप सभी लोगों के लिए वीडियो लाता रहता हूँ। तो मैं जब भी इस तरह का वीडियो लाऊंगा तो आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से आप तक यह वीडियो पहले पहुंच पाएगा। तो यदि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं तो आप तक जो है यह वीडियो पहले पहुंच पाएगा, तो आप पहले लाभ इसका ले पाएंगे। तो मैं फिर से आप सभी लोगों को पूरे वीडियो में लास्ट तक बने हुए रहने के लिए तहे दिल से धन्यवाद। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक पे। तब तक जो है आप अपने हेल्थ को हेल्दी रखें। टेक केयर। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।